सो गाइज़, क्या आपकी लाइव पे भी आपके गेम की इंटरनल ऑडियो नहीं जाती है और आप इस प्रॉब्लम से परेशान हो? कोई बात नहीं, तो इसी चीज़ का सॉल्यूशन मैं आज आपको बताने वाला हूँ कि किस तरीके से आपको इंटरनल ऑडियो को लाइव पे वापस से भेजना है। तो गाइज़, इंटरनल ऑडियो को लाइव पे भेजने के लिए सबसे पहले आपको सेटिंग पे आना है और सेटिंग में आने के बाद फिर आपको सर्च वाले आइकन पे जाना है। सर्च वाले आइकन पे आपको सर्च करना है ऐप्स। ठीक है, ऐप सर्च करोगे, ऐप मैनेजमेंट में जाना है। ठीक है, ऐप्स के ऐप मैनेजमेंट में जैसे ही चले जाओगे, इसके बाद देखो एक नीचे ऐप आएगा, या तो आप सर्च कर लेना। ठीक है, सर्च ही कर लो एंड्रॉयड। ठीक है, एंड्रॉयड सर्च करो, देखो एंड्रॉयड सिस्टम वेब व्यू सबसे लास्ट में ऑप्शन आ रहा है, उसको टच करो। जैसे उसको टच करते हो ऊपर देखो 3 डॉट है, 3 डॉट पे क्लिक करो और अनइंस्टॉल अपडेट का जो ऑप्शन आ रहा है उसको टच करो एंड अनइंस्टॉल अपडेट ओके कर दो। ठीक है, अनइंस्टॉल अपडेट कर देने के बाद ये अनइंस्टॉल हो जाएगा सारा अपडेट। ठीक है, इसके बाद आपको बैक आना है। बैक आने के बाद आपको प्ले स्टोर पे जाना है। प्ले स्टोर पे जाने के बाद यहाँ पे अकाउंट पे जाके एक बार आपको सेटिंग पे जाना है और सेटिंग पे जाने के बाद आपको यहाँ पे नेटवर्क प्रेफरेंसेस में जाना है एंड फिर देख सकते हो आप यहाँ पे ऑटो अपडेट ऐप्स करके ऑप्शन है, उसको टच करना है एंड यहाँ पे अगर आपका अपडेट ऑन होगा तो डोंट ऑटो अपडेट ऐप्स आप कर लें यहाँ से। ठीक है, डोंट ऑटो अपडेट ऐप्स अगर आप करते हैं तो सही रहेगा, क्योंकि वो ऐप वापस से अपडेट नहीं होना चाहिए। जिसका हमने अभी अपडेट अनइंस्टॉल किया ना, वो वापस से अपडेट नहीं होना चाहिए, क्योंकि उसी की वजह से प्रॉब्लम हो रही है इंटरनल ऑडियो वाली। ठीक है, इस वजह से इसको डोंट ऑटो अपडेट ऐप्स करके बैक आना। ठीक है, अब बैक कर लो। अब आप यहाँ पे सेट हो लाइव करने के लिए, लेकिन एक चीज़ आपको यहाँ पे और करनी है कि आपको फ़ोन को रीस्टार्ट करना है इसके बाद। ठीक है, जैसे ही आप ये सारी चीज़ें कर लोगे तो एक बार फ़ोन को रीस्टार्ट ज़रूर से कर लेना, और हो सके तो हर बार जब आप लाइव करोगे उससे पहले फ़ोन को रीस्टार्ट कर लेना। ठीक है, तो गाइस ये था सॉल्यूशन इंटरनल ऑडियो को वापस से लाइव पे भेजने का। इस तरीके से अगर आप करोगे लाइव तो फिर आपका इंटरनल ऑडियो वापस से जा सकता है लाइव पे। ठीक है, वो प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी। चलिए गाइस, अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो ज़रूर से वीडियो को एक बार लाइक कर दीजिए, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए एंड अगर कोई डाउट हो तो कमेंट में ज़रूर से हमें पूछे, मैं आपको रिप्लाई दे दूँगा। चलिए गाइस, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक केयर।